बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदाई जी ज़ात ने ना सी जड़ा कदा भी तनहा ना छोड़े असा जी इंसान की। उम्मीद है जी सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो, खुशबाश हो सो, तो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ो अमान ही जो सो। मैं इसरार याकूब, मारे नाल इरफान भाई, सफ़ीर भाई। तुसा तक सारा यूट्यूब चैनल मूडीज ऐश व्लॉग। आज जनाब अस विजिट कराने डडियाल ना, और खासूसन बारिश तो बाद डडियाल जी कंडीशन बनी है और बारिश ने नाले किस तरह बहने, बारिश तो बाद मौसम कैसा होना है और एंजॉय कर सो। सारा भैन भरा तो रिक्वेस्ट ही कि जनाब वीडियो सब पूरी तक नहीं है तो वीडियो की लाइक करना, तो बाकी आपने संगिया दोस्तों नाल लाजमी शेयर करना। तो जेडे नवे जनाब साढ़े भैन भरा जिन्हें चैनल सबसक्राइब नहीं किया फौरन जनाब चैनल सबसक्राइब करो, बेल आइकॉन प्रेस करो ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन साकी मिली जाए। कितना ज्यादा पानी सैलाबी रेला ही सकते हो आई रहा इस वजह जनाब डडियाल हुंडई एजेंसी ने बिल्कुल नज़दीक जी पुली है ना, इस वजह से इतना है पानी तक कितनी स्पीड है जा रहा वो पार जी जगह उस सू आहो कि थोड़ा जहा घट है, अगर थोड़ा और बढ़िया तो फिर जहरी गली उपर जो रस्ता जाना उधर हो जैसी पानी जहरी गली तो कोई बनना पाया पता नहीं उपर रोड जी बनाई रहे ना, इन्हीं वजह तो और तंग हो जैसी पानी ने बहुत और ज़्यादा उसी इस तरह से पानी कुछ जाई तो मिलना आ सीधा पानी देने हो जाती है। हूँ मैं ना अगर जो ना तकने उधर जनाब क्या सूरत हाल ही पानी नहीं। इस वे अस मौजूद हैं कुछ अंब पुली पर मौजूद हैं तो पानी ना जो लैवल आ तो स्पीड जी है इस चेक कर सकते हो, इंतहाई तेज़ी नाल पानी जा रहा। एक आहो कि सैलाबी सूरत हाल ही लैंड स्लाइडिंग ना भी इस जगह पर साइडा जी उन्होंने आहो कि टेने ना खतरा है तो पार जी जगह इस तकी सकते हो। उस बाद पानी बहुत स्पीड है जा रहा।
पहुंची हैं इस वेले अंब ना प्लाक प्लाक पहुंची हैं अंब पिछे रहा प्लाक पहुंची हैं ते तेना होए दरिया पुछ के किनारे एक दरिया पहुंचा ये दरिया पुछा ते पानी तो पीछे तक ही सकने ओ जनाब का गुदला सारा पानी गंदा गुदला आया बारिश रुकेगी बारिश तो जनाब जेडे जाने वाले बंदे से जेडे गड्डियां छड़ियां जनाब इधर जानियां लोग खलने हुन खली दा कोई 2-4 सेल्फियां किन्ने सेल्फियां किनी दा फिर जनाब अपने मंजिल की तरफ रवां दवां हो जाने इत्थों तक ना जनाब बंदे चलते हुए फोटो शोटो कड़ सन कौन सा असा कोई 1-2 फोटो कड्डी ना या क्या मसला जी कड़ा कोई पैसे लगने ये ऐसा ही सोचना हाँ नहीं इस रात को क्या करने हो राव साहब ने कपड़े जंदे गए मैं तो ना थोड़े जे अगर फिर वह साहब चिक्कर तो बात है इतने सामने तो नहीं मुकड़ियाँ वो गल नहीं बिल्कुल मजा आई है साहब खत्म है फिर तो ना अच्छा हूँ जुले आ गया जी प्लाक पुल तुसें दिसना भी आता असां जनाब व्यू पॉइंट जेह्ड़ा ऐ इत्थै उद्धर आई गए आं ते तक्की सकने पुल लैने उप्पर जनाब गड्डियां 2-3 खलतियां होइयां क्योंकि लोग खलते हुए इत्थै सेल्फी मारने बाकी पानी तुस तक्की सकने हो एक तो है कि लेवल काफ़ी अप हो गया सब पानी की स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा ही हाल ही है कि पानी है गदलाया मट्टी ज़्यादा ही पानी बारिशां बहुत हो रही है ना इस वजह तो पानी गदलाया बाकी ओवरऑल व्यू तक ही सकने हो ऊपर पहाड़ियां ने तक बादल भी मौजूद इस साइड जो सामने तुसें दिसना उसी पहाड़ियां तो उन्होंने अगे बादल कितना खूबसूरत मंजर आज ज़बरदस्त किस्म हाँ जी भैनों ते भ्रो ये 2 निक्के माड़े नाल मौजूद है नाल इरफान साहब ये अपने बिजी है तो इसरार साहब उधर अपने बिजी हो सेल्फी मारने पे तो मैं निक्के नाल गपशप लाई ना क्या नाम है जी तुसा मुदस्सर तुसा नाम मुदस्सर ते मतलूब तुम भरा हो मतलब इनकलाबी ना वो नहीं तुम भरा हो जी अल्लाह कितनी क्लास है पढ़ने हो तुसा मैं चौथी था ये दूसरी तो दूसरी पढ़ना है ये छुट्टियां सबक लिख रहे हो जी हैं तो बड़ा मास्टर देता था थोड़ा वो सबक पे एडवांस ही मुकाई रहे हैं जी इसरार साहब उन्होंने निके यहाँ अंदर रचो टी पे सुनने ओए इतना निशा का ही दे देगा ओए निके को बात नहीं ओए दिखता को दूंगा ओए लोग है कड़े पास गया उधर ओ तेरी हैर क्या कर रहे हो ओए ले टी पे से तो फिर आए ना बचपन होना जे तू परे गेट ही एक बटा भी तिल के आदा परे लगे जा सुना है इस तरह परे नहीं जाई ना इथे अंदर ही साइड तो लाइव ने ना इरफान साहब आ रहे तकी सकने माशाल्लाह माशाल्लाह रौनका नाज़रीन आने से जनाब के इरफान साहब क्या हो थोड़ा ऐसे टीम देन दा सा जी गल कराई उन्हें से लाइव जनाब क्या मसला रौनक के महफिल ऐसे वीडियो बनाने से इतना आया तो जो इतना चंगा लगा कि हाँ इतना भेजने तो इतना है जनाब और ठीक है माशाल्लाह बाईपास रोड पर है इस वेले कोई पता नहीं कस्सी है कोई उधर पानी इसने कसा बड़ा कसा बिहारी साइड दो तो कोना निक्का किस जनाब नसना जाना इस इधर हमेशा का डूबने ना पर इतना पता कि मैं डूबी गया था क्या कोई बच बचाना कोई जगह को नहीं कोई जने अपर खलते नहाने वास्ते तैयार है निक्के उठूँ आला हमारी स्पेशल फरमाइश की थी उसे हमारी वीडियो लाजमी बनाया तो कोई वीडियो ने बननी भी इस माने मैं आना कोई ज़्यादा गैस ना खाई जाए ना वै जी
साढ़े मत्था लगा है। तालियां मारी गए। ठीक है ओके भाई और गड्डी वाले देखो किस तरह गड्डी कढ़ना इथों वाह जी वाह इस बने टायर शायर साफ होएगी टायर भी धोणगे गड्डी भी धोणगी गड्डी भी धोणगी ते हुण भाई और जनाब जुले जबरदस्त करो वाह जी वाह ये दुआ भी आया रे पीछे ते शर्त लानी सी ते गठिया छाल मारना ना शर्त नहीं लाई देना हूँ स्विमिंग क्या कर सकते वैसे पानी ना लाना हो इन्हें की अच्छा पानी तो ठीक ठाक है रही है कि तो कौन जना डुबिया हुआ ना जी उतरना है ना भाई ना जेडे तो छाल मारी से तो पता लगना गिराई ठीक है इतना आगे आज ही खत्म होएगी बिल्कुल जो जो अगर इन तरफ जाने ना ओ इतनी है जब चलता होने मुड़ा बीच ठीक है गिराई भाई मौजा करिए जी माए शर्त लगेगी हूँ गेम स्टार्ट होगी वाह अगे हुआ ही है जिस छाल पहले मारी सी मैं पहले बराबर होएगी फिर पूरा महला कट्ठा आया हुआ मैं